जंगल की दो अलग हिस्सों में दो अलग जिंदगियां पली बढ़ी थीं। हिरन खुली घास के मैदानों में बढ़ा हुआ था, जहां हर दिन भागना ही जिंदा रहने का तरीका था। वो तेज था, सतर्क था, लेकिन हर समय डर के साथ जीता था। भेड़िया घने और अंधेरे हिस्से में पला था, जहां ताकत ही पहचान थी। वो अकेला रहना जानता था, खतरों से लड़ना जानता था, लेकिन भरोसा करना नहीं। दोनों की दुनिया कभी नहीं मिलनी थी। एक दिन जंगल में भयानक आग फैल गई। सब तरफ अफरा तफरी का माहौल था। सभी जानवर इधर उधर भागने लगे। तब आग से भागते हुए हिरन गलत रास्ते पर पहुंच गया। सामने भेड़िया था। कुछ पल तक सिर्फ सन्नाटा रहा। शिकार और शिकारी आमने सामने थे। तभी आग और करीब आ गई। भेड़िए ने हमला नहीं किया, उसने इशारे से सुरक्षित रास्ता दिखाया। उस दिन न डर जीता न ताकत, हालात जीते। उसके बाद दोनों की मुलाकातें बढ़ने लगीं। हिरन रास्ते दिखाता, भेड़िया पहरा देता। धीरे धीरे भरोसा बना। जंगल में उनकी दोस्ती अजीब लेकिन सच्ची मानी जाने लगी। फिर एक रात जंगल में अफवाह फैली। शेर किसी गद्दार को ढूंढ रहा है, जो सच बताएगा उसे सुरक्षित जगह मिलेगी। भेड़िए का दिल कांप उठा। डर ने पुराने जख्म जगा दिए। अगर शक मुझ पर आ गया तो? डर ने भरोसे से पहले फैसला कर लिया। उसने शेर को हिरन की छिपने की जगह बता दी। जब शेर पहुंचा, हिरन भाग नहीं पाया। उसने सिर्फ भेड़िए की तरफ देखा। न गुस्सा न सवाल, बस चुप्पी। अगली सुबह जंगल वैसा ही था, लेकिन भेड़िया अकेला था। उस दिन उसने समझा, दुश्मन से लड़ना आसान है, लेकिन दोस्त का भरोसा तोड़ना सबसे भारी सजा है। एक घने जंगल के पास एक छोटा सा गांव था। उसी गांव की सीमा पर एक कुत्ता रहता था, जिसका नाम मोती था। मोती गांव की रखवाली करता था। वो बहुत वफादार और समझदार था। जंगल के जानवर उससे ज्यादा नहीं डरते थे, क्योंकि वो कभी बिना वजह किसी को परेशान नहीं करता था। उसी जंगल में एक शेर रहता था, जिसका नाम वीर था। वीर जंगल का राजा माना जाता था। वो ताकतवर था, लेकिन उसका स्वभाव शांत था। वो बेवजह किसी को नुकसान नहीं पहुंचाता था। एक दिन शाम के समय मोती जंगल की तरफ घूमते घूमते थोड़ा अंदर चला गया। अचानक उसका पैर एक कांटे में फंस गया। वो दर्द से भौंकने लगा। उसकी आवाज दूर तक गई। उसी समय शेर वीर वहां से गुजर रहा था। उसने मोती की आवाज सुनी और पास आया। मोती पहले तो डर गया, लेकिन दर्द के कारण भाग भी नहीं पाया। वीर ने शांति से कहा, डरो मत, मैं तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा। वीर ने धीरे से मोती के पैर से कांटा निकाल दिया। मोती को बहुत राहत मिली। उसने शुक्रिया अदा किया। उसी पल से दोनों के बीच एक अजीब सी दोस्ती शुरू हो गई। इसके बाद मोती रोज शाम को जंगल के किनारे आता और वीर से मिलता। वे एक दूसरे की बातें सुनते। मोती गांव के खबरें बताता और वीर जंगल की कहानियां सुनाता। एक रात गांव के पास कुछ जंगली जानवर आ गए। मोती जोर जोर से भौंकने लगा, लेकिन जानवर नहीं रुके। तभी वीर अपनी दहाड़ के साथ वहां पहुंचा। उसकी दहाड़ सुनते ही सभी भाग गए। गांव सुरक्षित रहा। मोती और वीर दोनों ने मिलकर गांव और जंगल की रक्षा की। उस दिन सबको समझ आ गया कि ताकत और वफादारी जब साथ आती है तो सच्ची दोस्ती बनती है। सीख: सच्ची दोस्ती डर नहीं देखती, दिल देखती है। एक घने और हरे भरे जंगल में एक शक्तिशाली शेर रहता था। पूरे जंगल में उसकी ताकत और दहाड़ का डर था। सभी जानवर उससे दूर रहते थे। शेर को अपनी शक्ति पर बहुत घमंड था और वो खुद को जंगल का सबसे बड़ा राजा मानता था। एक दिन शेर दोपहर के समय एक पेड़ की छाया में आराम कर रहा था। उसी समय एक छोटा सा चूहा खेलते खेलते शेर के ऊपर चढ़ गया। अचानक शेर की नींद टूट गई। उसने गुस्से में चूहे को अपने पंजों में पकड़ लिया। चूहा बहुत डर गया और कांपते हुए बोला, महाराज, कृपया मुझे माफ कर दीजिए। अगर आपने मुझे छोड़ दिया तो एक दिन मैं आपकी जरूर मदद करूंगा। शेर जोर से हंस पड़ा। उसे चूहे की बात मजाक लगी। उसने सोचा कि इतना छोटा चूहा भला मेरी क्या मदद कर पाएगा। लेकिन फिर भी शेर का मन पिघल गया और उसने चूहे को छोड़ दिया। चूहा खुशी खुशी वहां से भाग गया। कुछ दिनों बाद शेर जंगल में घूमते हुए एक शिकारी के जाल में फंस गया।
वो पूरी ताकत लगाकर दहाड़ा और निकलने की कोशिश करने लगा, लेकिन जाल बहुत मजबूत था। शेर की दहाड़ सुनकर जंगल के जानवर डर कर भाग गए। उसी समय वही छोटा चूहा वहां आ पहुंचा। उसने शेर को पहचान लिया। बिना समय गवाए चूहा जाल के पास गया और अपने नुकीले दांतों से जाल को कुतरने लगा। थोड़ी ही देर में जाल टूट गया और शेर आजाद हो गया। शेर को अपनी गलती का एहसास हुआ। उसने चूहे को धन्यवाद दिया और कहा, आज तुमने मेरी जान बचाई। अब मैं समझ गया हूँ कि किसी को भी छोटा या कमजोर नहीं समझना चाहिए। चूहा मुस्कुराया और बोला, मदद का आकार नहीं, भावना बड़ी होती है। Goodbye. See you next time.